सऊदी अरब में आमतौर पर वस्त अक्टूबर तक थोड़ी बहुत बारिशें होती हैं और उसके बाद बारिशों का सिलसिला थम जाता है, लेकिन इस बार हल्की और दरमियानी बारिशों का सिलसिला अब तक जारी है। 2 रोज के दौरान सऊदी अरब के बाज़ इलाकों में दरमियानी और बाज़ में शदीद बारिशें हुई हैं। बहुत से सऊदियों ने अपने शहरियों में बारिश के मनाजर की तस्वीर और वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर पोस्ट की हैं। वस्ती शहर शकरा और शिमाल मगरबी शहर तबूक में जमीन पर बर्फ की तह जम चुकी है। शिमाली इलाके अल जौफ में वाक़े कस्बे तबरजल में दर्जा हरारत 3 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर गया है और शिमाली सूबे अल क़रियात में दर्जा हरारत 1 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर गया है। जामिया अल क़सीम में मौसमियाती साइंस के प्रोफेसर अब्दुल्ला अल मसंद ने बताया कि इस हफ्ते के अख्तिताम पर सऊदी अरब के तमाम मगरबी, मशरिकी और वस्ती इलाकों में बारिशें मुतवक्के हैं।